हर रात ये आवाज बढ़ती जा रही है। अल्लाह पापा को ठीक कर दो, आमीन। क्या आपको पता है स्नोरिंग क्यों होती है? जब हम सोते हैं तो गले की मसल्स ढीली हो जाती हैं, हवा का रास्ता तंग हो जाता है। इमरान, पापा सांस क्यों नहीं ले रहे? कभी कभी ये हवा का रास्ता बिल्कुल बंद हो जाता है, सांस कुछ सेकंड्स के लिए रुक जाती है। इसे स्लीप एपनिया कहते हैं। शुक्र है या अल्लाह। मुझे कुछ याद नहीं। स्नोरिंग की वजह हो सकती है वेट, स्मोकिंग, नेक फैट या नेजल ब्लॉकेज। अल्लाह ने इशारा दिया था। अब हम इग्नोर नहीं करेंगे। पापा अब ठीक है। अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो लाइक और शेयर जरूर करना। हेल्दी स्टोरीज के लिए सब्सक्राइब कर लेना।